बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू यूट्यूब चैनल लैया ट्रैक्टर। मैं लैया ट्रैक्टर की तरफों वेलकम आखना। जेडे मेरे दोस्त साढ़े चैनल ते नवे आए आ, साढ़े चैनल नूं सबसक्राइब कर लैन। अज साढ़े चैनल दे विच स्पेशल ट्रैक्टर है जी फीएट 640 मॉडल 1980 फॉर सेल। असी इसका रिव्यू कर रहे हैं। इस ट्रैक्टर जी अपने जेनुइन के मुकाबले पोजीशन तो 80 मॉडल के लिहाज नाल डाउन है ज़रा, लेकिन है वलैती बिल्कुल ही है जी। देख लो तुसी ट्रैक्टर का शो है, पॉलिश वगैरह नहीं लगी हुई, अपनी कंडीशन दे विच खड़ा है। पेटी कलर भी इंतहाई खूबसूरत है, ट्रैक्टर का माड़ा नहीं है। देख लो जी, इटली असैम्बल्ड ट्रैक्टर है। गेयर बक्सा इसका ठीक है जी, हाइड्रोलिक वगैरह भी ठीक है। यह डैशबोर्ड देख सकते हो, यह टायरों की पोजीशन है, टायर गुजारा कर रहे हैं। और यह जी है ये रिम वलैती रिम है, चेंज नहीं होए। सीट लगी हुई है इस ते। और ए लैंका वगैरह देख लो। और ए ड्रम वगैरह देख सकते हो तुसीं, अपनियां टूपां ने दियां अपने ही मुकाबले दे विच। और ए अपनी सीट लगी हुई है जेनुइन, ते ए सीट नाल होएगी। यह माड़ी गार्डन की पोजीशन है। इस साइड तो अगर देखो तो यह भी तुसी देख सकते हो, वलैती रिम है। और टायर जेडे है तुहाडे सामने पोजीशन जी इन्हां दी है। अपने ब्लाकों दे विच और अपने ही के मुकाबले दे विच। छत देख लो, ये मेन छत देख सकते हो तुसीं। और यह जिहड़ा है इहदा पेटी का कलर गुजारा कर रहा बालिहाज मॉडल 80 मॉडल। फ्रंट रिम सेल्फ स्टार्ट ट्रैक्टर है जी। साइड की बैटरी रखी हुई है, बंपर लगा होया। और जी रजिस्ट्रेशन है ट्रैक्टर की वो सिंध दी है, सिंध रजिस्टर्ड ट्रैक्टर है जी। मालक दे बकौल जी का इंजन असी पिछले साल कराया। देसी इहदी जिहड़ी है वो क्रैंक है, देसी क्रैंक दे विच है ट्रैक्टर जी। और रजिस्ट्रेशन इहदी सिंध दी है। टायरों की पोजीशन तुहाडे सामने है। नो वर्क रिक्वायर्ड, एक टक्के का इहदे ते खर्च करने की जरूरत नहीं है। लवो तो इनू चला लो। और यह लोके जी ट्रैक्टर की हुण असीं इहनूं स्टार्ट करांगे और उसके बाद कीमत और नंबर असीं होर रहे हैं फुल रहे थे। ਇਹ ਜੀ ਮਾਲਕ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਟਰੈਕਟਰ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਕੀ ਕਰਨੇ ਨੇ। ਤੇ ਹਾਂ ਬਤਰੀਜਾ ਕੀ ਡਿਮਾਂਡ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਟਰੈਕਟਰ ਦੀ ਜੀ? 7 ਲੱਖ ਫਾਈਨਲ ਜੀ? ਹਾਂ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਜੀ ਡਿਮਾਂਡ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਦੀ ਹੈ 7 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਇਸ ਦੀ ਫਾਈਨਲ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਟਰੈਕਟਰ ਅੱਛਾ ਲੱਗੇ
ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਮੈਂਟਸ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਔਰ ਕਮੈਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਔਰ ਨੰਬਰ ਦੇਵੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਔਰ ਇਹ ਫਾਈਨਲ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਟਰੈਕਟਰ ਦੀ। ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਅਗਰ ਅੱਛੀ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ, ਕਮੈਂਟਸ ਕਰਨਾ। ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੇ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।